मोटू ने नए घर में शिफ्ट करा था, पर शाम को 7 बजे के बाद मोटू के घर के आगे बहुत ज्यादा अजीब अजीब सी आवाजें आने लगती। मोटू ने पहले तो उन आवाजों को इग्नोर करा, पर लेकिन फिर वो आवाजें बहुत ज्यादा तेज हो गई। मोटू जब भी गेट खोल के देखता तो कोई नहीं दिखता। मोटू के घर के पास में एक कब्रिस्तान था। मोटू कब्रिस्तान में निकल गया और उसने वहाँ पर देखा कि एक चिट्ठी पड़ी हुई है और वो चिट्ठी बहुत तेज तेज से आवाज कर रही है। मोटू ने वहाँ से भागने की कोशिश करी, पर मोटू भाग नहीं पाया। तभी वहाँ पे एक तांत्रिक आया और उसने कहा कि तुम इस चिट्ठी को उठाओ और फाड़ दो तो तुम बच जाओगे। तब मोटू ने चिट्ठी उठा के फाड़ दी। फिर अगले दिन मोटू को वही तांत्रिक मिला। तब मोटू ने तांत्रिक से कहा, आपने मुझे कब्रिस्तान में पड़ी चिट्ठी फाड़ने की राय देकर मुझे बचा लिया। तब तांत्रिक ने कहा, अरे तुमने कब्रिस्तान में पड़ी चिट्ठी कैसे फाड़ दी? उस चिट्ठी के अंदर तो एक चुड़ैल कैद थी, अब वो बाहर निकल गई होगी। यानी कि वो तांत्रिक भी कोई और था।